सबसे पहले आप सभी को नव वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें। इससे पहले वाली वीडियो में हमने आपको बताया था प्योर टोन ऑडियोमेट्री यानी कि पीटी टेस्ट क्या होता है, क्यों जरूरी है और कैसे किया जाता है। अगर आपने वो वीडियो अभी तक नहीं देखी है तो पहले उस वीडियो को देखें। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे पीटी टेस्ट होने के बाद जो आपकी रिपोर्ट आती है यानी कि ऑडियोग्राम, वो क्या होता है और उसको आप कैसे पढ़ें। मैं शोएब, ऑडियोलॉजिस्ट एंड स्पीच लैंग्वेज पैथोलॉजिस्ट, रजिस्टर्ड अंडर रिहेबिलिटेशन काउंसलिंग ऑफ इंडिया। मैं आज आपको बताऊंगा ऑडियोग्राम क्या होता है और उसको आप कैसे पढ़ें, ताकि आपको भी पता चले कि क्या आपकी सुनने की क्षमता नॉर्मल रेंज में है या आपको किसी प्रकार का हियरिंग लॉस हो चुका है। ऑडियोग्राम क्या होता है? ऑडियोग्राम एक ग्राफ होता है जिस पर आपका हियरिंग थ्रेशोल्ड प्लॉट रहता है। इसको देखकर ही डॉक्टर बताते हैं कि क्या आपके सुनने की क्षमता नॉर्मल रेंज में है या आपको किसी प्रकार का हियरिंग लॉस हो चुका है। अब हम आपको बताएंगे ऑडियोग्राम को कैसे पढ़ें। ये जो आपको साइड में इमेज दिख रही है, इस पर दो तरह की लाइनें हैं। जो खड़ी लाइनें हैं वो फ्रीक्वेंसी को दर्शाती हैं और जो पट लाइनें हैं वो वॉल्यूम यानी लाउडनेस को दर्शाती हैं। इस पर जो लाउडनेस का लेवल्स दे रखा है, उस पूरे लेवल्स के बीच में ही आपका हियरिंग का ग्राफ आता है। इस ऑडियोग्राम में आपको जो रेड कलर की लाइन दिख रही है वो आपके सीधे कान का हियरिंग थ्रेशोल्ड है और जो आपको ब्लू कलर की लाइनें दिख रही हैं वो आपका उल्टे कान का हियरिंग थ्रेशोल्ड है। अकॉर्डिंग टू WHO वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के अकॉर्डिंग, अगर आपका हियरिंग थ्रेशोल्ड 25 dB कम है तो आपका हियरिंग, लेकिन अगर आपका हियरिंग थ्रेशोल्ड 25 ज्यादा है तो आपको हियरिंग लॉस है। हियरिंग का ग्राफ नीचे जाएगा उतना ज्यादा आपको हियरिंग लॉस होता रहेगा। अगर आपका हियरिंग थ्रेशोल्ड 100 के आसपास आ गया है तो इसका मतलब आपको बिल्कुल भी सुनाई नहीं दे रहा है। इसलिए उस लेवल तक जाने से पहले अगर आपको सुनने में कोई परेशानी हो रही है तो आप अपना हियरिंग टेस्ट जरूर कराएं। आपको आपकी सुनने की क्षमता का पता होना बहुत जरूरी है। आपको, आपके सहपाठी को या आपके परिवार में किसी को सुनने से रिलेटेड कोई भी परेशानी है तो आप दिए हुए नंबर पर कॉल कर सकते हैं। आप हमारा फ्री कंसल्टेशन ले सकते हैं। हम आपको आपके नियरेस्ट RCI रजिस्टर्ड ऑडियोलॉजिस्ट एंड स्पीच लैंग्वेज पैथोलॉजिस्ट से आपको कनेक्ट करेंगे और आपको अच्छी से अच्छी सुविधाएं उपलब्ध कराएंगे। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।